स्टार्ट कर दें। अस्सलाम वालेकुम आलम भाई मशीन माशाल्लाह मशीन ओके चल रही है, इसका डिस्प्ले वगैरह प्रॉपर काम कर रहा है। और हमारा जो है रिपेयरिंग मेंटेनेंस सर्विसेज का काम है, जिम इक्विपमेंट का। आपको कोई भी काम कराना हो या किसी भी काम कराना हो, हमारी कंपनी हाजिर है। नॉर्बिट ट्रैक, एडवांस, ग्लास ब्रदर्स तमाम मशीनों में डील कर रहे हैं इक्विपमेंट में। इंशाल्लाह ताला कोई भी कमर्शियल मशीन या रिपेयर या मेंटेनेंस करवानी है तो हमारी कंपनी से आप रब्ता कर सकते हैं। ये इधर आना है, थोड़ा इनको डिस्प्ले दिखाएं। ये देखें माशाल्लाह डिस्प्ले इसका प्रॉपर रन कर रहा है। इसकी पल्स, कैलोरीज, इंक्लाइन, डिस्टेंस सब चीज़ें बता रहा है। और ये कमर्शियल मशीन है नॉर्बिट ट्रैक की, तमाम मॉडल्स में डील करते हैं। इधर पीछे से जाके वीडियो बनाएं। माशाल्लाह प्रॉपर हर चीज़ की वर्किंग कर रही है। ये सही की स्पीड में चल रही है। देखिए आगे चलना।